एक कुत्ता जंगल में रहना पसंद करता है। जंगल में वह तितलियों का पीछा कर रहा है और अपनी खुशी का आनंद ले रहा है। वह फूलों की महक का अनुभव करता है और चारों ओर की प्रकृति का आनंद लेता है। वह एक छोटे से प्रवाह में कूदता है, पानी की बूंदें उसके चारों ओर बिखर जाती हैं। वह एक चिड़िया को पेड़ पर चढ़ते हुए देखता है। उसकी आंखों में जिज्ञासा है। वह मिट्टी में खोदने की कोशिश कर रहा है, जैसे कि कोई छिपा हुआ खजाना खोज रहा हो।